बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम होंडा 70 की बात करेंगे कि गियर के अंदर जो तीसरी गरारी बार बार ख़राब क्यों होती है, उसका प्रॉपर हल क्या है और बार बार ख़राब क्यों होती है। तो हमने इंजन खोला हुआ है तो आपको बताते हैं कि तीसरे गियर की गरारी कौन सी होती है और बार बार ख़राब क्यों होती है। तो शॉर्ट वीडियो में हमने आपको बताना है कि गरारियाँ ख़राब क्यों होती हैं। तो ये हमारे पास गरारियाँ हैं, तो ये दोनों गरारियाँ, ये इसका गियर गुच्छा है और ये गियर शिफ्टर है और ये इसके फिंगर हैं। तो बार बार ख़राब क्यों होती हैं ये भी आपको बताएंगे, और कौन सी गरारी तब्दील करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए ये भी आपको बताएंगे। ये पहले गियर की गरारी है और ये दूसरे गियर की है और ये तीसरे गियर की गरारी है। तो जब आप गरारी तब्दील करते हैं तो फिर दोबारा क्यों ख़राब हो जाती है या आवाज़ करना शुरू हो जाती है। कुछ गरारियाँ किड़किड़ की आवाज़ करती हैं और कुछ वाइब्रेशन की आवाज़, रगड़ की आवाज़ पैदा करती हैं, ज़्यादातर तीसरे गियर की। तो ये तीसरे गियर की गरारी ख़राब जब भी होती है, ज़्यादातर ये फिंगर का मसला होता है। ये आप देख सकते हैं कि फिंगर यहाँ से घिस जाता है, यहाँ से ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से फिर बार बार गरारियाँ ख़राब होती हैं। तो ये दोनों साइडों से आप देख सकते हैं कि फिंगर इसके ख़राब हो चुके हैं। अगर आप तीसरे गियर की गरारी तब्दील करते हैं तो एक तो ये पहले चल रही होती हैं, तो उसके अंदर आप तीसरे गियर की न्यू गरारी जब आप फिट करते हैं तो ये इनके बराबर की नहीं रहती, क्योंकि ये पुरानी चल रही होती हैं। और आप इसके अंदर न्यू जब फिट करेंगे तो उसका साइज़ का और इसके साइज़ का थोड़ा सा फ़र्क रहता है। तो जब फ़र्क रहता है तो फिर दूसरे गियर की गरारी ख़राब हो जाती हैं या चौथे गियर की गरारियाँ भी ख़राब हो जाती हैं जब आप तीसरे गियर की गरारी इंस्टॉल करते हैं। तो सबसे बेहतरीन हल यही है कि आप जब भी गरारियाँ फ़िट करें, क्योंकि सारा इंजन खोलना पड़ता है, तो आप गरारियाँ जब भी फ़िट करें तो पूरा गियर गुच्छा जो है वो आप फ़िट करें। क्रोनोफॉन कंपनी या एक्सेल कंपनी, किसी भी कंपनी का आप होंडा 70 को लगा सकते हैं, चाइना बाइक को लगा सकते हैं, किसी बाइक को आप ये गरारियाँ लगा सकते हैं, क्रोनोफॉन या एक्सेल की। तो जब आप ये गुच्छा गरारियों का गियर बक्स आप तब्दील करें तो ये फिंगर जब ख़राब हो तो फिंगर लाजमी तब्दील करें, क्योंकि हम इसके अंदर गरारियाँ न्यू फिट करेंगे और ये फिंगर इसके तब्दील करेंगे। दोनों फिंगर इसके ख़राब हैं, तो जब गरारियाँ न्यू होंगी, फिंगर भी जब न्यू हो जाएंगे तो फिर ये प्रॉपर काम करेगी और गरारियाँ कभी भी ख़राब नहीं होंगी। तो जब आप तीसरे दो गरारियाँ सिर्फ आप तब्दील करते हैं तो फिर गरारियाँ बार बार ख़राब हो जाती हैं, जिसकी वजह से फिर दोबारा इंजन खोलना पड़ता है और दोबारा आपको खर्चा करना पड़ता है। तो बेहतर यही है कि एक दफ़ा आप इंजन खोलें और गियर बक्स तब्दील करें और गियर शिफ्टर के फिंगर जो होते हैं वो तब्दील करें, तो एक ही दफ़ा प्रॉपर काम आपका हो जाए। बार बार आपको इंजन खोलने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और आपकी गरारियाँ भी ख़राब नहीं होंगी। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं इसी तरह किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।